बोर्ड बाहर साइड में आना है। लाइट बंद कर, लाइट बंद कर, लाइट बंद कर दे। देख लो गाइस, उधर मंदेला झटका रहा है, देख सकते हैं। ये मंदेला मारने वाला छोटा बोटला है और बड़ा वाला नेट, बड़ा वाला नेट कुछ ज्यादा ही हो गया है। देख सकते हैं आप सब बड़े वाले बोट को। अभी हम लोग जा रहे हैं मच्छी मारने। देख सकते हैं हम लोग बाहर जा रहे हैं, वारा बहुत तेज हुआ है। बड़ा वाला नहीं, बाहर जा रहा था, रुक गया, जोर कट गया था। अलीबाग किला है। तो गाइस देख सकते हैं, ये नाइट मार के आ रहा है बोट, जा रहा है खाड़ी। हम लोग खाड़ी जा रहे हैं बाहर मच्छी मारने के लिए। ये लोग नाइट मारते हैं, ये लोग मच्छी मारते हैं रात में, हम मारते हैं दिन में। बाहुबली, बाहुबली का भी बाप। बोट का काम है, बोट का काम, जाना पड़ेगा बाहर।